भारतीय अद्वियात अफ्रीका में मौत बांटने लगी। आलमी इदारा सेहत ने भारतीय खांसी के सिरप से 66 अमवात की तस्दीक कर दी। गेमेबिया में भारतीय खांसी की शरबत में जहरीला मवाद पाया गया। लेबॉर्ट्री तजज़िये से केमिकल आलूदगी की नाकाबिले कबूल मिक़दार की तस्दीक हो गई है। केमिकल पेट दर्द, कै, इसहाल, पेशाब में दुश्वारी, सरदर्द, तब्दील शुदा ज़हनी हालत और गुर्दे के शदीद जख्म की वजह से मौत का सबब बनते हैं। दूसरी जानिब नई दिल्ली में हुक्काम ने शर्मनाक फेल पर जवाब देने से इनकार कर दिया।